الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا صدق الله العظيم من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده أيدنا بأحمدا أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مع عظم الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء أمته وشهداء محبته وأولياء ملته أجمعين زينة محفل أستاذ العلماء حضرت علامہ مولانا عبد الرشید صاحب اشرفی مد ذل العالی والنورانی علماء کرام حاضرین مجلس نہ انداز بیان ہے نہ طرز تکلم نہ انداز بیان ہے نہ طرز تکلم میرے سننے والوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ من فرا ایمان سکی پریزان دا اورس پیران پیر پیروں کے پیر میروں کے میر ہم تمامی سنیوں کے پیر حضور دستگیر الشیخ محی الدین عبد القادر الجیلانی الحسن والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجدتو عرس مبارک بابا فین دیبوتے پو فیر تقریر نو تقریر دیبی کاتے اس بانا نیزے پہ تاندے زے پہ وینی میں 1400 سال تک آپ لوگ میری تقریر سنتے چلے آ رہے ہیں آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ الحمدللہ ہمارے درمیان عالم نہیں استاذ العلماء موجود ہیں جن کے درسگاہ سے نہ جانے کتنے طلباء مستفیض ہوئے منور ہوئے ماشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی ایسے علماء کرام کا سائے کرم ہم سب کے سروں پر تادیر قائم رکھے اور ہم سب کو حضور سیدنا غوث اعظم کے فیض و برکات سے مستفیض فرمائے فیضان اولیاء کاملین سے ہم سب کو مالا مال فرمائے آپ لوگ جانتے ہیں میرے بھائیوں دوستو جس جگہ پہ اے سی آن ہے وہاں پہ پنکھا چلایا نہیں جاتا اے سی آن ہے میں تو پنکھا ہوں بھائی اے سی کی موجودگی میں کچھ ایئر کنڈیشنر عالی میں نہ باپ پہنچ رہتے ہیں عالی میں ٹھیک ہے تو میں صرف تھوڑی دیر کے لیے بس لسٹ میں میرا نام شامل کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں بس ہمارے اور تمامی حاضرین کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طریقے سے ہم لوگ حضور سیدنا غوث اعظم کی محبت میں دنیا میں اس کے عرس میں جمع ہوئے ہیں اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو کل قیامت کے دن سائے غوث اعظم میں جگہ نصیب فرمائے اور جمع فرمائے میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے جہاں اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے جب اللہ کسی کو گمراہ کر دیتا ہے جب اللہ کسی کو گمراہ تو اس کا کوئی ولی نہیں ہوتا اس کا کوئی مرشد نہیں ہوتا ولی کا دامن ہونا
और मुर्शिद का दामन होना इस बात की दलील है कि आप हिदायत पर हैं, और वली का दामन हाथ में ना होना और मुर्शिद का दामन हाथ में ना होना, वली की मोहब्बत दिल में ना होना और मुर्शिद का दामन हाथ में ना होना इस बात की दलील है कि आप गुमराह हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग बड़े खुशनसीब हैं कि हमारे हाथों में मौलाना शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसे पीर का दामन है और अब्दुल अलीम जैसे वली की मोहब्बत है। हमारे हाथों में हजरत सरकार कला जैसे पीर कामिल का दामन है और मखदूम अशरफ जहांगीर सिन्नानी जैसे वली की मोहब्बत है। यह हमारे खुशनसीबी है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हाथों में मुर्शिद कामिल का दामन है और औलिया कामिलीन और सैयदुल अंबिया हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर सिन्नानी सरकार हिंद ख्वाजाए ख्वाजिगा ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी तारिकुस सल्तनत सैयदना औहदुद्दीन अशरफ जहांगीर सिन्नानी जैसे वलियों की मोहब्बत है। अल्हम्दुलिल्लाह बन फ्रेयर लू प्रेजेंस दा सा महफिल्ला sa même plus grande preuve ça que alhamdoulillah comment Allah peut dire quand Allah envie faire un djimoun gumra ni ni donni un wali ce mohabbat ni ni donni un murshid ce daman mais on dit nos présences alhamdoulillah dans ours français azam nos présences peut prouver que alhamdoulillah nos surat nous l'eau surat ou mustaqim parce qu'il y a la mohabbat avec ben aulia kamilin avec dalul lame et na daman nu murshid jiska koi pir nahi hota uska pir shaitan hota si ghase pak fin bize pir o murshid si khwaja gharib nawaz fin bize daman khwaja usman haruni si hazrat makhdum ashraf jahangir sinani फिन बीजा हजरत अलाउद्दीन पंडवी सो दामन हम लोग कौन सी खेत की मूली है हां कि रुपए जे पा बीजा मुर्शिद पा बीजा मुर्शिद पा बीजा वली वन फ्रेयर सा मोहब्बत और ये कामिलीन सेटिस्फैक्शन अल्लाह ओ पक पाप गए में सा नुतु लुजी आ मनु हम लोग ईमान लाए वन फ्रेयर जो तू फतिलावत कुरान जो तू चीजें कुरान हम सब लोग कुरान की तिलावत करते हैं कुरान की जियारत करते हैं लेकिन बहुत कम लोग की आंखों में रसूलुल्लाह की मोहब्बत का सुरमा है। हम सब लोग कहते हैं आमनु बिल्लाह है आमनु बिल्लाह व रसूलिही आमनु आपने समझा क्या आमनु में क्या राज है आमनु में क्या हिकमत है आमनु में कौन सी हिकमत छुपी हुई है। बुजुर्गों की बारगाह में आ जाओ गौस के दरबार में आ जाओ गौस की मोहब्बत से अपने दिल को सजाओ मखदूम अशरफ जहांगीर सिन्नानी की मोहब्बत से अपने दिमाग को मुनव्वर करो और आमनु पे गौर करो आमनु में अलीफ है आमनु में मीम है आमनु में नून है आमनु में वाव है अलीफ दलालत कर रहा है अल्लाह की तौहीद पे ईमान लाओ मीम दलालत कर रहा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की रिसालत पे ईमान लाओ और नून दलालत कर रहा है कि तमाम नबियों की नबूवत पे ईमान लाओ लाओ और वो दलालत कर रहा है कि तमाम वलियों की विलायत पे ईमान लाओ। नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत ये है आमनु अल्लाह की मोहब्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत नबियों की मोहब्बत वलियों की मोहब्बत अगर एक चीज की कमी है आपके दिल में आपका ईमान मुकम्मल नहीं आपका ईमान मुकम्मल नहीं। चलो एक वली की बारगाह में भाइयों नवादा बारगाह वली अल्लाह उपगोने वली अल्लाह से ताकत किए थे वली अल्लाह से ताकत किए थे हदीस कुदसी अल्लाह ताला जे मुबिन सो लीजा अवेक की लिखे थे मुबिन सो जोगे अवेक की ली तंदे मुबिन सो लामे अवेक की ली ट्रापे मुबिन सो लिपी अवेक की ली मौसे कल दी जी मन मा दुआ मोपा रेजे सो दुआ की वे जिया अल्लाह किसी का हाथ बन
अल्लाह किसी का हाथ का बन, अल्लाह इशार फरमाता है मैं अपने वली का हाथ बन जाता हूँ, उसकी जुबान बन जाता हूँ, उसका पांव बन जाता हूँ, उसके हाथ बन जाता हूँ, उसका मतलब क्या है? हाथ वली का होता है लेकिन इसमें खुदा की ताकत होती है। जुबान वली की होती है लेकिन ताकत खुदा की होती है। क्या मतलब? इसमें खुदा की ताकत। जब गौसे पाक नबुवत का दरवाजा बंद हो गया, विलायत का दरवाजा कयामत तक खुला रहेगा। बबान फ्रेया इन वली के अपेल हजरत गौस बहाउल हक मुल्तानी हमें जाओ निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। रोजी समय आसरा समय तमन्ना समय ख्वाहिश नफिन फौद फिनन लकान फिन मिन दबारगे गौसिया फिन मिन दबारगे दउस गौसे आजम। या गौसे आजम आप अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के वली हैं, आप सुल्तान औलिया हैं। या गौसे आजम हम लोग गुनहगार और सियाकार और खताकार हैं लेकिन गद्दार नहीं है। या गौसे आजम आपके मुरीदों में से हैं, या गौसे आजम आपके गुलामों में से हैं। या गौसे आजम एक निगाह से हमारी तकदीर को चमका दीजिए। या गौसे आजम एक एक निगाह से या गौसे आजम हमारी झोली को भर दीजिए। या गौसे आजम एक निगाह एक करम से हम सबको पार लगा दीजिए। तुम सामने मुबान फया द बारगा गौस बाउल हक मुल्तानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह एन औरत ला औलाद एन मदम की पचे नजाफों ला औलाद और औरत फिनाले अबे की आसरा की लिलियन अल्लाह सुवरी पेतजली जितर गेगा बेनेडिक्शन ओ मोमो डिस्टेंसे मो गैंस ऑफों मो गोद खाली मो पेना औलाद मो पेना इंसाफों मो पेना मुन्ना मो पेना मुन्नी दी फिनाल दा बारगा हजरत गौस बाउल हक मुल्तानी ये हजरत या वली अल्लाह आप अल्लाह के वली हैं, आप बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, आप अल्लाह के करीब हैं, अल्लाह के हबीब हैं। देखिए क्या मेरी तकदीर में मेरे नसीब में कोई औलाद है? सुभान अल्लाह। हम लोग देखने के लिए आँख खोलते हैं, अल्लाह के वली देखने के लिए आँख बंद करते हैं, उल्टी ही चाल चलते हैं। दीवान गाने इश्क आँखों को बंद करते हैं दीदार के लिए, उल्टी ही चाल चलते हैं। दीवान गाने इश्क आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। जब एक अल्लाह के वली की दोनों आंखें बंद होती हैं तो उनके दिल की आंख खुल जाती है। बल अल्लाह से वली तज़त फ़ेम ज़त लीजिए कि ट्रूव लो ज़त विज़ाज़ सुभान अल्लाह ज़त ट्रोज़ेम रेगार कि ट्रूव ज़त लेके ओवेर। हम लोग देखने के लिए आंख खोलते हैं, अल्लाह के वली देखने के लिए आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। इन बेसुलाते इन बेसुगा इजा बेटी तुम्हारी तकदीर में कोई औलाद नहीं। अल्लाह अकबर, तुम्हारी तकदीर में कोई औलाद नहीं। हजरत गौस बाउल हक मुल्तानी लाते हैं दिपे जेतन कुदई लो दिस्ते सचिफी समादम की फिन फिन को लीला। ये बेटी घर जाओ तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं। समादम लाल पिपलोगे पे सोची प्याले। सुभान अल्लाह। देवा खान का देवा लकाज हजरत गौस बाउल हक मुल्तानी गौस आजम गौस बाउल हक मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला ने सो एन चीज ऑफ ऑफ पे जवे देवा लापोर लीजिए। ओ बीबी की फिन आगे क्या हुआ? मुदादा फिन खियाबे को मुदादा फिन जवान कोजे किन ब्लेसु लेके आ लीजिए। नो ou dada pa fin djama oken koze kin bles moleke ya y pa fin kri avec moi ne pli fin djama la verite ki yon dan mou deste dan sola dja be ki ni fin djia mere dada jan ne kya kaha wo arut kehne lagi aapke dada jan ne kaha ke meri takdir mein koi aulad nahi isliye main ro rahi hu wo bachcha jo ghaus baul haq multani ki aulad mein tha उसने कहा फिर से मेरे दादा जान के पास जाओ और मेरे दादा जान से कहो
कि मेरी तकदीर में औलाद नहीं है, इसीलिए आपकी बारगाह में आई हूं। अगर तकदीर में औलाद होती तो मैं क्या करने आती। अल्लाह, हम लोग क्यों गरीब नवाज की बारगाह में जाते हैं? हम लोग क्यों गौसे पाक की बारगाह में जाते हैं? हम लोग क्यों वली अल्लाह की बारगाह में जाते हैं? जैसे अभी अभी मौलाना अहमद साहब अशरफी साहब ने बहुत प्यारी हदीस आप लोगों को सुनाई है, इंदा जिक्र सालिहीन तनज़िल रहमा, जहां जिक्र सालिहीन होता है, जहां वलियों का जिक्र होता है, वहां अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। मैं आप लोगों से सवाल करता हूं दोस्तों और भाइयों और बहनों, जहां वलियों का जिक्र होता है वहां रहमत नाजिल होती है, जहां खुद वली होता है वहां रहमत की बारिशें नाजिल होती है। हजरत मेरी तकदीर में औलाद नहीं है, इसीलिए आपकी बारगाह में आई हूँ। अगर तकदीर होती तो क्यों आती? गौस बाउल हक मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैह जलाल में आ गए, सुभान अल्लाह, कहा जाओ जाओ जाओ, तुम मेरे बच्चे के वसीले से आई हो। पहले जब आई थी तो बगैर वसीला, अब मेरे बच्चे के वसीले से आई हो, जाओ अल्लाह तुमको 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 औलाद अता फरमाए। तारीख गवाह है, वो बे औलाद औरत मौत से पहले 7 औलाद की मां बन गई, 7 औलाद की मां बन गई। ये क्या है दोस्तों? निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। वाखुर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। अरे तकदीर, अल्लाहु अकबर, अरे रिसालत, या रसूल अल्लाह, अहले सुन्नत, जिंदाबाद।